गाइस, क्या आपको बताया कि अभी हाल ही में यूएसए के सैंडिया नेशनल लेबोरेटरीज के वैज्ञानिकों ने अर्थ के स्ट्रेटोस्फेयर में 17,000 फीट की ऊंचाई पर कुछ बेहद ही अजीब सी आवाजों को रिकॉर्ड किया है। अब क्योंकि ये आवाजें इंफ्रासाउंड थी तो इसे एक इंसानी कानों के द्वारा सुन पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो भैया, जो चीज इम्पॉसिबल होती है उसी को तो पॉसिबल बनाते हैं हम। हालांकि एग्जैक्टली आवाज किसकी है और वहां पर एक्चुअली में प्रोड्यूस कैसे हो गई, इसका पुख्ता जवाब तो अभी भी किसी के पास मौजूद नहीं है, लेकिन यही चीज इन आवाजों को काफी ज्यादा रहस्यमय भी बना देती है।